हेलो स्टूडेंट्स, टुडे वी स्टडी द सब्जेक्ट दैट इज प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इन डिप्लोमा. द फर्स्ट यूनिट वी सी दैट इज बेसिक ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन. इन दैट बेसिक ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन यूनिट, in this lecture we cover that is introduction, examples and block diagram of electronic communication, block diagram of basics of electronic communication. Okay, so start the first point, that is introduction of basics of electronic communication. In that, first point is that what is communication? Communication that will convey the information from one place to another or one person to other person. Next point is that this information may be in different types such as sound, pictures, music, computer, data, etc. Okay, then next it is the example of electronic communication, that is the mobile communication, then satellite communication and cable TV. This mobile and cable TV is used in daily life examples. Next one, next topic we covered, that is important topic, that is the element of basic electronic communication system. This is the important topic. In that we study the block diagram and its detailed description. Okay, so see the diagram of block diagram of basic communication system. In that, firstly we see the which blocks is there, that is first is the input transducer, then transmitter, then communication channel or medium, and then receiver, and then output transducer. Okay, these are the blocks which are included in block diagram of basic communication system. So in that, firstly, we see the flowing description of this block diagram. Firstly, we see the sound and picture or speech or data is there. That is the input which is given as a information or the input signal which is given to the input transducer. Then this input transducer, what is the function of input transducer? It is will convert the input signal into electrical signal. Then this electrical signal is flow or given to the transmitter. Then what is the function of this transmitter in that communication system? It will convert electrical signal to suitable form. After that, this suitable form information is given to the communication channel or the medium. In that, communication channels are the two types we'll see in a few minutes, after few minutes. In that is the noise means it will the unwanted electrical signal that will added to the communication channel. Then what is the function of communication channel? The function of communication channel is that the information will transmit from one place to the other. Okay, then this information, suitable information, is given to the receiver. Then what is the function of receiver? It is exactly opposite to the transmitter. That is the suitable form, suitable information is converted into
electrical signal, then this electrical signal is given to the output of transducer. Then what is the function of output transducer? That is exact opposite to the input transducer. Then what is the function that will convert electrical signal to original form? In that, the output will be that information in the original signal. In this diagram, only red color will be your original diagram, and I show that in black color writing, it will be the function of this block diagram. Okay, so see, in after that we see the detailed explanation of this block diagram. इसके बाद हम लोग डिटेल एक्सप्लेनेशन देखेंगे. तो डिटेल एक्सप्लेनेशन के लिए वन बाय वन ब्लॉक हम लोग देखेंगे. अभी वन बाय वन ब्लॉक मीन्स दैट इज इनपुट ट्रांसड्यूसर ट्रांसमीटर सो ऑन. ओके, सो the element of basic communication system are as follows. That is elements means the blocks. Okay, so these are the seven blocks that is included in basics of communication system. That is information or input signal and input transducer, transmitter, communication channel or medium, noise, receiver, output transducer. Okay, one by one see the same explanation in written form and example of the particular block. Okay, firstly we see the information or input signal. सबसे पहले हम लोग देखेंगे information or input signal. इसमें क्या है, first point क्या है? This system is useful for transmitting or communicating information from one place to other. इसमें input signal का जो use है वो क्या है कि information जो है अपनी वो transmit करता है one place to other. Then next point में क्या है, जो भी information है वो अपनी information जो है speech और music और picture और डेटा ये फॉर्म में अवेलेबल होती है. उसके बाद देखेंगे इनपुट ट्रांसड्यूसर. देन इनपुट ट्रांसड्यूसर, इनपुट ट्रांसड्यूसर में देखेंगे फर्स्ट पॉइंट है कि दिस इंफॉर्मेशन इज कन्वर्टेड इनटू सुटेबल इलेक्ट्रिकल सिग्नल विद द हेल्प ऑफ इनपुट ट्रांसड्यूसर. ऑलरेडी अपन लोगों ने देखा था कि इनपुट ट्रांसड्यूसर का फंक्शन क्या है. क्या है? इट विल कन्वर्ट इलेक्ट्रिकल सिग्नल इंटू इट विल कन्वर्ट इंटू सुटेबल सुटेबल इलेक्ट्रिकल सिग्नल. ओके, दिस इंफॉर्मेशन मीन्स दैट इज स्पीच म्यूजिक पिक्चर और डेटा विल बी कन्वर्टेड इंटू इलेक्ट्रिकल सिग्नल. ये फंक्शन है इनपुट ट्रांसड्यूसर का. उसके बाद कॉमनली हम लोग कहाँ पे इनपुट ट्रांसड्यूसर यूज करते हैं, तो माइक्रोफोन्स में यूज करते हैं, टीवी कैमराज में यूज करते हैं. देन उसके बाद में देखेंगे ट्रांसमीटर. ट्रांसमीटर क्या है, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ ट्रांसमीटर? तो ट्रांसमीटर का फंक्शन ऑलरेडी हम लोगों ने देखा है. वो क्या करता है, दिस कन्वर्ट इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट ऑफ इंफॉर्मेशन टू द सुटेबल फॉर्म. ओके, वो क्या करता है, इलेक्ट्रिकल टू सुटेबल फॉर्म में कन्वर्ट करता है. देन वी सी द सेकेंड पॉइंट ऑफ ट्रांसमीटर, दैट इज it increases the power level of the signal. Transmitter का function क्या है कि वो power level भी क्या करता है, signal का increase करता है. उसके बाद है next point है, it consists of amplifier, mixer, oscillator and power amplifier. Means transmitter में क्या क्या होता है, amplifier होता है, mixer होता है, oscillator होता है और power amplifier रहता है. ठीक है, ये जो मिक्सर एम्पलीफायर ऑसिलेटर वगैरह है वो आपको अप्लाइड इलेक्ट्रॉनिक सब्जेक्ट में है डिटेल में. ठीक है, उसके बाद में है
उसके बाद में अपना आता है नेक्स्ट ब्लॉक आता है, दैट इज कम्युनिकेशन चैनल और मीडियम। ओके, तो इसमें क्या होता है वो देखेंगे। ऑलरेडी हम लोगों ने जो है ब्लॉक डायग्राम में डिस्क्रिप्शन देखा है, फ्लोइंग डिस्क्रिप्शन, अभी डिटेल में देख रहे हैं। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है, ऑलरेडी ये पॉइंट देखा है हम लोगों ने, इट इज यूज्ड फॉर ट्रांसमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल फ्रॉम वन प्लेस टू अदर। ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल ट्रांसमिट करता है वन प्लेस से अदर। ठीक है, तो उसके दो टाइप्स होते हैं, टू टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन चैनल। फर्स्ट इज द वायर्ड कम्युनिकेशन, उसी को ही अपन लोग लाइन कम्युनिकेशन भी बोल सकते हैं। उसके बाद में है वायरलेस कम्युनिकेशन, उसको दूसरा नाम भी है, दैट इज रेडियो कम्युनिकेशन। ये भी दोनों अपन लोग डिटेल में देख लेंगे। तो फर्स्ट है लाइन कम्युनिकेशन। लाइन कम्युनिकेशन में क्या होता है, दे नीड द वायर्स और केबल्स और ऑप्टिकल फाइबर्स। मीन्स ये लाइन कम्युनिकेशन में अपन लोग को क्या चाहिए, केबल्स चाहिए, ऑप्टिकल फाइबर्स चाहिए और वायर्स चाहिए। ठीक है, उसके बाद में सेकेंड पॉइंट है कि ये जो लाइन कम्युनिकेशन है हम लोग लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए यूज कर सकते हैं। दिस सिस्टम कैन लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए यूज नहीं कर सकते, दिस सिस्टम कैन नॉट बी यूज फॉर लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन। ठीक है, तो उसके बाद में इसके एग्जाम्पल क्या है, टेलीफोन सिस्टम केबल टीवी, टेलीफोन सिस्टम केबल टीवी, ये दो एग्जाम्पल है अपने लाइन कम्युनिकेशन के। उसके बाद में है रेडियो कम्युनिकेशन। तो इन दोनों में डिफरेंस है कि जैसे कि देखो लाइन कम्युनिकेशन में हम लोगों ने वायर यूज किया था, केबल और ऑप्टिकल फाइबर यूज किया था। रेडियो कम्युनिकेशन में मीन्स वायरलेस कम्युनिकेशन में हम लोगों को वायर्स, केबल्स, ऑप्टिकल फाइबर नहीं चाहिए, दे डू नॉट नीड वायर और केबल्स और ऑप्टिकल फाइबर्स। उसके बाद में ये लाइन कम्युनिकेशन क्या करता है, लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन में नहीं यूज होता है। तो रेडियो कम्युनिकेशन क्या होता है, लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन में हम लोग यूज कर सकते हैं। उसके एग्जाम्पल है रेडियो और सैटेलाइट कम्युनिकेशन। ठीक है, उसके बाद में हम लोग देख रहे हैं ब्लॉग, नेक्स्ट ब्लॉक है अपना नॉइस। तो नॉइस क्या होता है, ऑलरेडी मैंने बताया है ब्लॉक डायग्राम में, नॉइस इट इज द अनवांटेड इलेक्ट्रिकल सिग्नल विच गेट एडेड टू द ट्रांसमिटेड सिग्नल। मीन्स ऐसा सिग्नल कि जो अपने कम्युनिकेशन में नहीं चाहिए, वो सिग्नल जो है इलेक्ट्रिकल सिग्नल, जो भी अपन लोग इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट करते हैं उस टाइम में वो एड होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, नॉइज बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद में देखेंगे द क्वालिटी ऑफ द ट्रांसमिटेड इंफॉर्मेशन विल वेरी बैड बिकॉज ऑफ नॉइस इन इट। ओके, उसमें अगर नॉइस एड हो जाए इंफॉर्मेशन में, ओरिजिनल जो भी इंफॉर्मेशन हम लोग सेंड कर रहे हैं, तो उसकी जो क्वालिटी है वो क्या हो जाती है, बहुत खराब हो जाती है। ठीक है, उसके बाद में अगर नॉइस की क्वालिटी खराब हो जाए और उसको सेपरेट भी करते नहीं आता हो, मीन्स दिस नॉइस कैन नॉट बी सेपरेटेड आउट, ये नॉइस अपने को सेपरेट आउट भी करते नहीं आता है। उसके बाद में देखेंगे नॉइस कैन नॉट बी कम्प्लीटली इलिमिनेटेड, इट्स इफेक्ट कैन बी रिड्यूस बाय यूजिंग वेरियस टेक्निक्स। हम लोग ये नॉइस को इलिमिनेट नहीं कर सकते, बट उसका जो इफेक्ट है उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, रिड्यूस कम कर सकते हैं वेरियस टेक्निक्स यूज करके। ठीक है, ये हो गया अपना नॉइस। उसके बाद में नेक्स्ट ब्लॉक देखेंगे, नेक्स्ट ब्लॉक है अपना, दैट इज रिसीवर। अभी रिसीवर क्या है, ऑलरेडी मैंने ब्लॉक डायग्राम में एक्सप्लेन किया, रिसीवर दिस प्रोसेस एग्जैक्टली अपोजिट टू द ट्रांसमिशन। देन ये क्या है, ट्रांसमिशन के एकदम अपोजिट है, जैसे कि इट कन्वर्ट सुटेबल फॉर्म इंफॉर्मेशन इनटू इलेक्ट्रिकल इक्वेलेंट इंफॉर्मेशन। मीन्स ये क्या करता है, सुटेबल फॉर्म को इलेक्ट्रिकल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करता है। उसके बाद में इसमें क्या क्या होता है, इसमें होता है मिक्सर होता है, ऑसिलेटर होता है, डिटेक्टर होता है और एम्पलीफायर होता है।
ठीक है, उसके बाद में देखेंगे लास्ट ब्लॉक है अपना आउटपुट ट्रांसड्यूसर्स। ठीक है, ये जो है आउटपुट ट्रांसड्यूसर, ये क्या करता है, जो भी इलेक्ट्रिकल सिग्नल है उसको ओरिजिनल फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। इट कन्वर्ट्स इलेक्ट्रिकल सिग्नल इनटू ओरिजिनल फॉर्म। और इसके एग्जांपल्स है लाउड स्पीकर्स है, पिक्चर ट्यूब्स है और कंप्यूटर मॉनिटर्स है। ठीक है, तो ये जो है सभी एक्सप्लेनेशन जो है वो अभी हम लोगों ने डिटेल्स में देख लिया है। तो यहाँ पे अपना ये टॉपिक कवर हो गया है। नेक्स्ट लेक्चर में अपन लोग नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे ये यूनिट का। ठीक है, थैंक यू।